हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल औषधि। आज मैं आपको खांसी की दवाई के विषय में बताऊंगी। आमतौर पर आपने देखा होगा कि बहुत बार बुखार ठीक होने के बाद खांसी रह जाती है और गर्मी के कारण भी खांसी हो जाती है। अब मैं आपको इसकी दवाई बतलाती हूँ। इसके लिए आपको चाहिए 7 सफेद मिर्च, 4 मुनक्का और 2 बादाम। इन सबको रात को पानी में भिगो दें और सुबह इन्हें पीसकर खाली पेट दूध से ले लें। खांसी 3-4 दिन में ठीक हो जाएगी। अब यदि आपको ठंड के कारण खांसी है तो उसकी दवाई है आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद। दोनों को मिक्स कर हल्का सा गुनगुना कर लें और सुबह शाम पिएं। रात को सोने से पहले और सुबह इसे पीने के 1 घंटे तक कुछ खाएं पिए नहीं। खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।